tacos? किस्म के सॉस हैं, एक थोड़ा सा ग्रीनिश है और एक थोड़ा सा रेडिश है। इंग्रेडिएंट्स नहीं, लेकिन इस सॉस में एक खट्टा सा टेस्ट होता है। सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीफ मैक्सिकन बर्गर है, फ्रेंच फ्राइज, चिकन क्रिस्पी बर्गर्स और विंग्स हैबनारो। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम अली दानिश काजमी है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज का सीन ऐसा है कि आज मैंने सोचा कि आज आपको मैं मिशिगन में जो मुझे खाने पीने के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त लगती हैं और दे डू सर्व हलाल। सो फर्स्ट प्लेस जो मैं आया हूँ ये है अमीगो स्ट्रीट टाकोस। इट्स लोकेटेड इन स्टर्लिंग हाइट्स और ये हलाल टाकोस सर्व करते हैं। यहाँ का जो ऑनर है ही इज़ ऑल्सो फ्रॉम मैक्सिको, सो जो इनका टेस्ट होता है वो बहुत ऑथेंटिक होता है। सो लेट्स गो इन एंड चेक इट आउट कि इनका ये क्या क्या चीज़ें सर्व करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ किस तरह से ये टाकोस बनाते हैं। सो चलें अंदर चलते हैं और चेक करते हैं कि अमीगोस स्ट्रीट टाकोस में ये टाकोस किस तरह से बनाते हैं। सो लेट्स गो इन एंड चेक इट आउट। So right now I'm with Mr. Jose and Jose owns this street Amigo Tacos which is located in Sterling Heights. So Jose, tell me about over here. I know like everything is you serve halal. Yes. So okay. I use the carrier for it, that's not halal. Okay. But we have two different grills. Okay. One we do the halal and the other one is not halal. Okay. So you have to include everybody, not everybody. Sure. So but for halal you have like different grill and you know what's halal. Yes. Is and all those yes. things. Okay. So what's your story? What's your story? Tell me something about yourself, like where you from and... I'm from Mexico. No? Okay. I came to United States 30 years ago. 30 years ago. I started working in restaurants. Okay. I started working in Chinese, Italian, Caldean food. Okay. And then it's when I knew about halal. Okay. And what's your specialty? Like I know for me I only know tacos and I only know the quesadillas, burritos. What's your specialty? What do you think, like what's number one seller over here is the birria tacos, which is made with shredded beef. Mm-hmm. It's halal. Okay. And it comes with three tacos. Mm-hmm. And comes with dipping sauce. Okay. That's the number one seller. Okay, so today I'm gonna order a couple of tacos because from here I have to go four more places. So I used to come over here a lot and I love his tacos, like chicken, beef and shrimp tacos. So I'm gonna order those and if he allows me, I'm gonna go in and see how they make tacos. Okay, so let's go in and check it out how they make tacos. So this is the flat top that we use for the halal. That's the non halal. Okay. Okay, so same for the bags that we use, we know which one are for halal. Okay. Which one are for halal. Okay, so over here this is a good thing, like they don't have any chance of contamination, so they have like a different section and they have like different partition for halal and non-halal food. So over here right now they are making my tacos and so now they are making three of my tacos. Shrimp tacos. Yep. Then we'll look for shrimp tacos. Steak tacos and chicken tacos. Okay. Because if you go some other places, I did try a couple of other places, but the taste is not very, they look like taco, but they don't have like a taste like taco. Cuántas veces me volviste demente, ahora sí.
तो जनाब ये हैं इनके, इन्होंने बड़े खूबसूरती से मुझे प्रेजेंट करके दिए हैं ये टैकोस। अच्छा वैसे जो मैक्सिकन फूड होते हैं उसमें टैको के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इनका फुल मेन्यू है और इसमें इनके पास ब्रेकफास्ट भी होता है, इनके पास राइस बॉल्स भी होते हैं जिसमें आप डिफरेंट किस्म के, मतलब राइस पे आप डिफरेंट किस्म के जो मीट और प्रोटीन उसको ऐड कर सकते हैं। कैसेडिया की भी इनकी बहुत सारी किस्में हैं, चिकन कैसेडिया है, कैलिफोर्निया कैसेडिया है, बारबेक्यू कैसेडिया है, टैकोज़ भी हैं, ब्रिडोज भी हैं। सो मैं अमूमन आके इनके टैकोज़ ही ट्राई करता हूँ। और ये जो यहाँ का ऑनर है होजे, ये मैक्सिकन है और इसका जो टेस्ट है, इसमें जो खाने का जो टेस्ट होता है वो ऑथेंटिक मैक्सिकन होता है। थैंक यू, थैंक यू। सो जो होजे भाई हैं, होजे भाई ने दो टैकोस और ला के दिए हैं, वो भी आपके बीफ विच इज़ स्टेक टैकोस और जो चिकन टैकोस हैं, इतना तो खैर खा नहीं सकूँगा। तो अब मैं ट्राई करता हूँ टैकोस और इसके साथ इनका सॉस होता है और जो सॉस है वो भी जो टैको होता है उसका टेस्ट सोने पे सुहागा कर देता है। तो अब ट्राई करते हैं टैकोस पहले, तो चिकन टैकोस ट्राई करते हैं। और टैकोस पे अगर आपको नींबू का तड़का लग जाए तो उसकी उसका टेस्ट और ही उभर के आता है। तो ये चिकन टैको है, ये श्रिम्प टैको है और ये आपका बीफ टैको है। सो सबसे पहले मैं ट्राई करूँगा चिकन टैको। थोड़ा सा दो किस्म के सॉस हैं, एक थोड़ा सा ग्रीनिश है और एक थोड़ा सा रेडिश है। इंग्रेडिएंट्स नहीं लेकिन इस सॉस में एक खट्टा सा टेस्ट होता है। सो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत ही आला टेस्ट है। आई कैन गिव यू गारंटी मैं बोल सकता हूँ कि इनका जो टाको है वो आप खाएंगे तो वो आपको लगेगा टाको टाको है। टाको बेल और जो दूसरे टाकोज हैं उससे ये टेस्ट लाख दर्जा बेहतर है। सो नेक्स्ट है बीफ टाको, स्टेक टाको बोलते हैं। थोड़ा सा सॉस लगाएंगे और बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है। बीफ है, फुल टेंडर बीफ है। इन्होंने स्टेक पे स्टेक बीफ है, फुल टेंडर है, जैसे परतें होती हैं उस तरह से, और ज़रा सा भी कच्चापन नहीं है। अगर इसमें ज़रा सा भी कच्चापन हो तो वो खाने में मज़ा नहीं आता, लेकिन बहुत ज़बरदस्त और फुल मैरिनेटेड है और फुल ही कुक्ड है, कच्चा नहीं है। लास्ट में ट्राई करते हैं श्रिम्प टाको। अमूमन मैं जिन जगहों पे जाता हूँ जहाँ फुली हलाल खाने का मेन्यू नहीं होता तो वहाँ पर श्रिम्प टाकोस ही खाने पड़ते हैं, लेकिन अब इनके श्रिम्प टाकोस चेक करते हैं। ये चेक करें कैसा, फुल छोटे श्रिम्स हैं इसमें मैरिनेट किए हुए, और ट्राई करते हैं सॉस के साथ। बिस्मिल्लाह। बहुत आला, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है। चिकन और श्रिम्प का मतलब बहुत सख्त मुकाबला है इन दोनों में। श्रिम्प टैकोज आपको कहीं पर भी खाने को मिल जाते हैं, लेकिन इनका जो श्रिम्प है वो बहुत ही डिफरेंट किस्म का स्पाइसी है। जो मेक्सिकन खाने होते हैं वो बहुत स्पाइसी होते हैं हमारे खानों की तरह। इनका लेवल जो मेक्सिकन खानों का जो लेवल होता है स्पाइस लेवल, वो हमारी तरह ही होता है, पाकिस्तानी की तरह, इंडियंस की तरह। बहुत नॉर्मल स्पाइस है, बहुत ज़्यादा तेज़ स्पाइस नहीं है, बहुत कम स्पाइस नहीं है। मैं नॉर्मल स्पाइस खाता हूँ तो मुझे ये थोड़ा से हल्के से स्पाइसी लग रहे हैं, जो टेस्ट अच्छा लग रहा है, ज़बान पे लग रहा है तो टेस्ट का ज़रा मज़ा आ रहा है। तो भाई ये है
अमीगोस स्ट्रीट टाकोस विच इज़ लोकेटेड इन स्टर्लिंग हाइट. सबसे अच्छी बात यह है कि इस जो यहाँ का ऑनर है होजे, ही नोज के वॉट इज़ हलाल एंड वॉट इज़ नॉन हलाल. सो उसको पता है, उसको सारी चीज़ों का पता है. अंदर ग्रिल्स भी जो हैं वो मैंने बहुत सारे जो लोकल रेस्टोरेंट हैं जो हलाल इनके पास ऑप्शंस होते हैं लेकिन वहाँ पर भी नहीं देखा. वो मोस्टली एक ही ग्रिल यूज़ कर रहे होते हैं कि जहाँ पर कंटेमिनेशन का थोड़ा सा ख़तरा होता है. लेकिन इसके पास इसने पूरी दो ग्रिल्स रखी हुई हैं, आइडेंटिफिकेशन की भी है कि कौन सी किस पे हलाल खाना बनना है और किस पे अगर ये इनके पास एक या दो चीज़ें अगर नॉन हलाल वो उस पर बना रहे हैं तो विच इज़ रियली गुड. कंटेमिनेशन का ख़तरा नहीं है. तो अगर आपको टाकोस खाने हैं तो अमीगोस स्ट्रीट टाकोस स्टर्लिंग हाइट्स में है. डिस्क्रिप्शन में मैं इसका एड्रेस और इसकी वेबसाइट भी शेयर करूँगा. तो ये मेरा फर्स्ट स्टॉप था आज की जर्नी में. अब यहाँ से हम चलेंगे एक दूसरी जगह है, वो भी वो वॉरन में है इसी इलाके में, जिसका नाम है ब्रोस बर्गर के नाम से. उनके पास भी फुल हलाल मेन्यू है. तो यहाँ से थोड़ा सा निमटाते हैं और उसके बाद चलते हैं ब्रोस पिज़्ज़ा की तरफ, ब्रोस बर्गर की तरफ, और उनके भी चल के चेक करेंगे कि वहाँ उनके मेन्यूज़ में क्या क्या चीज़ें हैं. सो जनाब अब मैं अपने सेकंड स्टॉप पे आया हूँ. इसका नाम है टू ब्रोस बर्गर. दे आर लोकेटेड इन वॉरन मिशिगन. और इनका जो मेन्यू है दिस इज़ टोटली फुली हलाल मेन्यू. सो यहाँ पर कंटेमिनेशन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है. इनका मैंने काफ़ी दफ़ा ट्राई किया है. दे हैव अ वेरी गुड बर्गर्स. स्पेशली इनका मैक्सिकन बीफ बर्गर बहुत ज़बरदस्त होता है और इनका क्रिस्पी चिकन बर्गर बहुत ज़बरदस्त होता है. इनके पास विंग्स भी हैं और लस्सी भी आपको मिल जाती है. तो चलें अंदर चलते हैं, देखते हैं कि ये किस तरह से हमारा ऑर्डर तैयार करते हैं. सो मेरे साथ शबीर भाई हैं. शबीर भाई ही इज़ वन ऑफ द ऑनर्स ओवर हियर एट ब्रोस टू ब्रोस बर्गर्स. सो शबीर भाई लेट मी नो, टेल मी समथिंग अबाउट लाइक हाउ लॉन्ग यू बीन हियर. थैंक यू फॉर कमिंग. We are here for us. We started last year, January, almost 1 year, 2 months running. Our specialty is we are 100% Zabiha Halal. Okay. And also our food is, everything is fresh. We never frozen. This is our specialty. And we have lots of varieties, lots of burger options. We have spicy. We have super spicy chicken, we have Texas burger, our most popular burger is Nacho burger, Mexican burger. If you like less spice, we have less spice. If you like spicy, we can do spicy. Okay. Yeah, this is our. Okay, so one good thing about like if you're coming over here, I know I've been coming over here from last 6 to 8 months. So सबसे मज़े की बात यह कि पाकिस्तानी इंडियंस और जो बंगालीज़ होते हैं, सो अगर आपको हमारा जो स्पाइस लेवल्स होता है वो दूसरी जगहों से ज़रा डिफरेंट होता है. तो अगर आप यहाँ पर आएंगे तो आपको स्पाइस लेवल आपको ऐसे ही लगेगा कि जैसे आप पाकिस्तान इंडिया या बांग्लादेश में कहीं बर्गर खा रहे हैं. सो मैं अब अपना ऑर्डर प्लेस करूँगा. सो देर स्पेशल लाइक मुझे बीफ में जो इनका सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त बर्गर लगता है, इट्स अ मैक्सिकन बर्गर, राइट? मैक्सिकन. सो आई एम गोना प्लेस मैक्सिकन बर्गर, वन मैक्सिकन बर्गर और क्रिस्पी चिकन बर्गर. सो आई एम गोना प्लेस दैट. एंड इनकी एक स्पेशलिटी इनके हॉट विंग्स भी हैं. सो आई एम गोना प्लेस 6 हॉट विंग्स एज वेल. और फिर अंदर चल के देखेंगे कि किस तरह से बनाते हैं. बहुत ही साफ़ सुथरी तरीके से यहाँ पर प्रिपेयर करते हैं. और चलें अंदर चलते हैं और फिर देखते हैं कि हमारा ये ऑर्डर किस तरह से बनाते हैं और फिर उसके बाद इनका बर्गर्स ट्राई करेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि इनका टेस्ट किस किस्म का है. ऑब्वियसली मैं पहले तो खा चुका हूं लेकिन अभी देखते हैं कि आज इनका टेस्ट कैसा है. सो लेट्स गो इन एंड चेक इट आउट हाउ दे प्रिपेयर आवर फूड. सो नाउ शबीर भाई इज़ मेकिंग लाइक बीफ मैक्सिकन बर्गर ओवर हियर एंड दिस इज़ लाइक अ फ्रेश बीफ. इन्होंने पीछे से कोई पेटीज लेके नहीं आए, एकदम ही फ्रेश बीफ है उसको ये फ्रेशली बना रहे हैं. उसके साथ आपका हेलोपिनोज हैं और सारी दूसरी इसके लवाजमात हैं. सो ये इनकी चीज़ है कि इनके पास जब भी आप बर्गर खाने आएंगे इट्स रियली फ्रेश. और आज मैंने देख भी लिया कि इनके जो बर्गर्स हैं ये एकदम ही जिसको कहते हैं कि रॉ कीमे से बनाते हैं, रॉ मीट से बनाते हैं. इट्स नॉट लाइक ऑलरेडी प्री मेड और फ्रोज़न नहीं है कि वो आप निकालें और डालें. तो दैट्स वाई समटाइम इसमें टाइम ऑर्डर्स में टाइम भी लगता है.
सो दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट थिंग. और इनका किचन बहुत क्लीन है, बहुत साफ़ सुथरा किचन है. सो आप जब भी आएँ आपको कोई कंप्लेन या आई डोंट थिंक सो के मिलेगी. सो अभी ये बी बर्गर बना रहे हैं और विंग्स भी तैयार हो रहे हैं. विंग्स आपके इधर तैयार हो रहे हैं. विंग्स ये इनके फ्रायर में, डीप फ्रायर में विंग्स हैं. तो चेक करें, ये बीफ मैक्सिकन बर्गर है, फ्रेंच फ्राइज, चिकन क्रिस्पी बर्गर्स और विंग्स हैबनारो. चेक करें. सो ऑर्डर तैयार हो गया है और अब हम जाएंगे बाहर अपनी टेबल पे और एक एक चीज़ चेक करेंगे और फिर मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ ज़्यादा मज़े की है और किस चीज़ में क्या टेस्ट है. सो लेट्स गो आउटसाइड, अपनी टेबल पर चलते हैं और इनको अपना काम जारी करने देते हैं. So this is bone ketchup, spicy ketchup, but this is a brose sauce. Also, so Shabir bhai is telling me like this is brose sauce they make in house, aur ye spicy ketchup hai aur ye bhi in house hai. So ye aapka bahar ka ketchup nahi hai ye bhi. Aur this is what kind of ranch? Ranch. Oh, so this is their home made ranch, in house made ranch. सो इनके जो सारे जो सॉसेज हैं ये घर में ही बनते हैं, इनके इन हाउस बनते हैं. ये डोंट बाई इट फ्रॉम वॉलमार्ट और मायर्स, विच इज़ रियली गुड. सो नाउ आई एम गोना ट्राई ऑल ऑफ दिस एंड आई एम गोना गिव शबीर भाई आ फीडबैक. फर्स्ट आई एम गोना ट्राई देयर बीफ मैक्सिकन बर्गर. जो देखते ही मुँह में पानी आ गया जब ये बना रहे थे, उस वक्त ही देख के ऐसा लग रहा था कि बस इनसे छीन के खा लिया जाए. और ट्राई करते हैं, पहले इनके सॉस ट्राई करते हैं. तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. तो इनका जो केचप है स्पाइसी है और थोड़ा सा देसी टेस्ट है, विच इज़ गुड, मीठा नहीं है. और ये इनकी रेंच है, रेंच भी ज़बरदस्त है. मज़े की बात ये है कि अच्छा, एक और चीज़ है कि केचप, रेंच और इनका जो सॉस है, रोस्ट सॉस है, ये इन्होंने इन हाउस बनाए हुए, तो इसका भी डर नहीं है कि कोई चीज़ हराम इसमें मिलेगी. तो दिस इज़ ऑल्सो अ वेरी प्लस पॉइंट. इनका ये आप ब्रोस सॉस है, ये इनकी स्पेशलिटी होती है, ये भी बहुत ज़बरदस्त है. मायो और थोड़ा सा सिराचा का मिक्सचर लग रहा है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त. तो नाउ आई एम गोना ट्राई देयर बीफ मैक्सिकन बीफ बर्गर. सो बहुत ही जूसी है और उसमें ठीक ठाक सॉस और वो भरे में. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये आप देख सकते हैं इसमें से इस तरह से सॉस गिर रहा है, बहुत ज़्यादा यमी है. ज़बरदस्त. बी बर्गर के बाद बारी आती है इनके चिकन क्रिस्पी बर्गर की. और ये भी देखें, फुल इसमें स्पाइसी भी है और ये फुल इसमें जूसी है. सो इसको भी ट्राई करते हैं, इनका थोड़ा सा इन हाउस केचप लगाते हैं. सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आउटस्टैंडिंग, हलाल है और उस पर से उन्होंने टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है. तो बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है. तो बर्गर्स के बाद इनका जो स्पेशलिटी है, जो इनकी मतलब इनके अपने सॉस में तैयार की गई हुई चिकन विंग्स हैं, अब वो ट्राई करते हैं.
ये देखें आप कैसे सॉस से करके प्रेजेंटेशन भी बहुत ज़बरदस्त है। मैं हमेशा बोलता हूँ जो दिखता है वो दिखता है, साफ़ सुथरी जगह है और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से प्रेजेंटेशन दी गई है, तो खाने का भी मज़ा आता है। सो नाउ आई एम गोना ट्राई देयर हैबेनेरो चिकन विंग्स। सो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आउटस्टैंडिंग, ज़बरदस्त। बहुत ज़बरदस्त। सो भाई लेके आए हैं फ्रेश ऑर्गेनिक ऑरेंज जूस और मैंगो लस्सी, और ये भी इन हाउस है। तो इन हाउस है मैंगो लस्सी और ऑरेंज जूस, ट्राई करते हैं। ज़बरदस्त। ये है इनका ऑरेंज जूस, तो ऑर्गेनिक है, ज़बरदस्त, एकदम फ्रेश है और एकदम ऑर्गेनिक है। तो मेरे ख्याल में ऐसा ऑरेंज जूस यहाँ जो आपका जो एक दो अमेरिकन चेन्स हैं वहाँ पर भी नहीं मिलता, उसमें भी मिलावट होती है। तो ये बहुत ही फ्रेश है, ऐसा लग रहा है कि अभी निकाला आपने। बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच। आपके बर्गर्स भी बहुत ज़बरदस्त हैं, विंग्स भी बहुत ज़बरदस्त हैं, विंग्स के सॉस वॉस भी ज़बरदस्त हैं। तो थैंक यू फॉर योर हॉस्पिटैलिटी और थैंक यू सो मच। सो ऑल टुगेदर मैंने खाली दो बर्गर्स चेक किए हैं, बट एक बीफ था, एक चिकन है और चिकन विंग्स हैं। इनका बहुत बड़ा मेन्यू है, बहुत सारी चीज़ें हैं। और अगर आप मिशिगन में वॉरन और शिलिंग हाइट के एरिया में, तो डू चेक दिस प्लेस और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये कैसे लगी, क्या आपने यहाँ से ट्राई किया। सो डू लेट मी नो इन कमेंट्स। और इसका भी मैं जो इसकी वेबसाइट है, इसका एड्रेस है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। सो अब मैं यहाँ पर मैं अभी साइन आउट करूँगा और इसके बाद फिर आपको तीसरी जगह पर लेकर चलूँगा, जब तक मैं ये बर्गर फिनिश करूं, और मिलते हैं फिर तीसरी जगह पे। सो जनाब अब हो गई है शाम और प्लान थोड़ा चेंज किया है, मुझे जाना था एक और रेस्टोरेंट जो कि स्टर्लिंग हाइट में मौजूद है, लेकिन तीन जगह जाने के बाद, तीन जगह खाना टेस्ट करने के बाद इस वक्त पेट में ज़रा सी भी जगह नहीं है। सो मेरा जो लास्ट स्टॉप है, इस जगह का नाम है हराज। और पिछले कुछ सालों में मिशिगन में एक नया ट्रेंड शुरू हुआ है कावा हाउसेस का। इसका जो पाइनियर है वो डियरबॉर्न में एक जगह है कावा हाउस, जो जिन्होंने सबसे पहले मिशिगन में ये कैफेज़, अरबिक कैफेज़ स्टार्ट किए थे। सो उसी का एक तसलसल है कि स्टर्लिंग हाइट में, ये स्टर्लिंग हाइट और वॉरन के बॉर्डर पर एक रेस्टोरेंट है, इसका नाम मतलब हराज है। इट्स ओन बाय यमनी, या जितने भी ये इस तरह के रेस्टोरेंट्स हैं, कैफ़ेज़ हैं, कावा हाउसेज हैं, वो मोस्टली ओन बाय यमनी हैं। और यहाँ पर बहुत किस्म की अकसाम की चाय और कॉफ़ियाँ दस्तियाब हैं। इन्होंने बड़ा खूबसूरती से इसको ब्लेंड किया है वेस्टर्न और अरबिक कल्चर को। यहाँ आपको मोका कॉफ़ीज़ भी मिलेंगी, एस्प्रेसो कॉफ़ीज़ भी मिलेंगी, दूसरे अकसाम की कॉफ़ीज़ भी मिलेंगी, लेकिन जो इन जितने भी काबा हाउसेस हैं, जितने भी ये टी शॉप्स हैं, अगर आप पाकिस्तानी इंडिया से, तो आपको इनकी जो अदनी चाय होती है ये आपको बहुत ही ज़बरदस्त लगेगी। बिकॉज़ ये पाकिस्तान की जो दूध पत्ती चाय होती है पठान के होटल की, ये इसका टेस्ट हूबहू वैसे ही होता है। अलग अलग जो शॉप्स हैं, अलग अलग जो रेस्टोरेंट्स हैं, उनसे उनके टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क है, बट मोरलेस इनकी अदनी जो चाय है वो हमारे पठानों की चाय की तरह ही है। सो ट्राई करते हैं इनकी अदनी चाय। वाह ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग टेस्ट होता है, पूरे दिन की थकन उतर जाती है। और अभी शाम का टाइम हुआ है, मगरिब हुई है, और उसके अभी मगरिब होते ही यहाँ पर आपको ये रेस्टोरेंट फुल मिलेंगे। ये जितने भी काबा हाउसेस होते हैं शाम के टाइम फुल हो जाते हैं, रात होते होते यहाँ पर बैठने की जगह नहीं होती। सो जनाब
ये था मेरा आज का दिन मिशिगन में. मैंने आपको स्टर्लिंग हाइट्स और वॉरन में दिखाया कि किस तरह से यहाँ पर हलाल रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं, और आखिर में मैंने आपको ये छोटा सा कावा हाउस दिखाया हरास, जहाँ पे मिशिगन में बैठ के दूध पत्ती चाय का मज़ा ले रहे हैं. सो डू लेट मी नो कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी. प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा अगर आपने इनमें से किसी भी रेस्टोरेंट में कभी खाना खाया है, या आप इस वीडियो के बाद इन रेस्टोरेंट्स को ट्राई करें. सो प्लीज़ डू लेट मी नो कि आपको इन रेस्टोरेंट्स की कौन सी चीज़ अच्छी लगी. तो और इसी तरह की मैं आपको ताकि वीडियोस दिखाता रहूं. ये भी एक यहाँ पर नया कल्चर स्टार्ट हो चुका है हलाल रेस्टोरेंट्स का. सो अब मुझे इजाज़त दें अंटिल नेक्स्ट टाइम, ताकि मैं आप अंटिल नेक्स्ट टाइम एक नई जगह और एक नए एडवेंचर के साथ हाज़िर होऊंगा. अंटिल दैट टाइम टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.